हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओम प्रकाश आयुर्वेदा ऑफिशियल में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप? हम प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि आप सुखी हों, खुश हों, सर्वगुण संपन्नता आपको प्रभु प्रदान करें। आज हम आपको बताने जा रहे हैं छोटे बच्चों में पैदा होने वाली सूखी खांसी के बारे में। तो इसके लिए आप जानें कि जब बच्चों में सूखी खांसी होती है तो बच्चा बहुत परेशान होता है। उसका खांसते खांसते उसका मुंह लाल हो जाता है, उल्टियाँ तक उसको हो जाती हैं, वो दूध पलट देता है। माँ बाप के लिए बहुत ही संकट की घड़ी होती है कि बच्चे को क्या दें। उस वक्त आप बच्चे को यदि घरेलू उपाय करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि सूखी खांसी में जितना जल्दी हो सके आप घरेलू उपचार करके बच्चे की खांसी को ठीक करें। आप थोड़ी सी हल्दी तवे पे भून करके और समान मात्रा में गुड़ लेकर के उसमें मिक्स करें, छोटी सी गोली बनाएं। यदि बच्चा उसको चूसना चाहे तो आप उसको बच्चे को चूसने के लिए दें। यदि छोटा बच्चा है तो आप उसे माँ के दूध में घोल करके उसको पिलाएं। बच्चे को राहत लगेगी और बच्चे की जो सूखी खांसी है वो ठीक होगी। दूसरा उपाय हम आपको बताते हैं, ये भी घरेलू उपचार है कि आप लहसुन की 4-5 कलियाँ धागे में सुई से डाल करके माला सी बना के बच्चे के गले में यदि आप लटकाओगे तो उससे भी आपकी सूखी खांसी ठीक होगी और बच्चे को राहत महसूस होगी। दोस्तों, इस तरह के हमारे घरेलू उपचार हैं जो वो आपके बच्चे को बहुत फ़ायदा देते हैं। आप लौंग जो कि हर घर में मिलती है उसका वह इस्तेमाल करके अपने बच्चे को सूखी खांसी से ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है कि लौंग को आप आग पे या माचिस की तिल्ली से भून करके जला करके उसकी भस्म सी बना सकते हैं और उसको आप शहद के साथ बच्चे को चटाएं तो उससे भी बच्चे की सूखी खांसी ठीक हो सकती है। बच्चे को ज़्यादातर ये सूखी खांसी बदलते हुए मौसम के साथ, जैसे गर्मी से बरसात, बरसात से सर्दी में, सर्दी से गर्मी में, ऐसे मौक़ों पर बच्चों को अक्सर सूखी खांसी हो जाती है। तो इस दिनों में आप घरेलू उपचार करें तो आप अपने बच्चे को बहुत स्वस्थ रख सकते हैं। यदि आप इसमें कोई भी आप आयुर्वेदिक उपचार करना चाहें तो बहुत से सिरप जो चले हुए हैं, जैसे कि आयुर्वेद में है हमारे काशमधु है, ये आप छोटा सा 50 ग्राम का या 25 ग्राम का लेकर के आप बच्चे को 2-2 बूंद चटाएं तो आपका बच्चा सूखी खांसी से निजात पा सकता है। दोस्तों, यदि आपको वीडियो में दी हुई जानकारी अच्छी लगे, यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी से आपको अच्छा फ़ायदा होता है तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको कोई सुझाव देना है तो कमेंट में आप हमें सुझाव दे सकते हैं। नमस्कार।